अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सिंध इलेक्ट्रॉनिक्स में हूं नज़ाकत अली। आज हमारे पास आया है न्यू उसाका बैटरी चार्जर। इसे रिपेयर करेंगे और देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। ये चार्जर बिल्कुल न्यू है, कस्टमर का यही कहना है कि न्यू लिया है लेकिन चला नहीं है। तो ये आजकल मेरे ख्याल से थोड़ा सा माल जो है ना हल्का आ रहा है। यहाँ इसके हमारे यहाँ वापडा के भी झटके रहते हैं जिसकी वजह से ये चार्जर ख़राब हो जाते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने बैटरी से लगाया था, इसके मीटर्स तो चल रहे हैं, बैटरी से ऑन हो चुका है लेकिन ये वापडा से ऑन नहीं हो रहा। तो चलिए जान लेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। सबसे पहले बैटरी से हम निकाल देंगे इसको और इसके जो तमाम पैचेस लगे हुए हैं ये भी निकाल लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसके तमाम पैचेस भी निकाले हुए हैं। हम ये इसकी ग्रिप निकाल देंगे जो मीटर्स वाली है, 3 वायर वाली ग्रिप। तो न्यू उसाका का बेहतरीन चार्जर आता है वो 30 एम्पियर में, ये डिस्प्ले में भी आया है न्यू बिल्कुल ही ना। दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है चार्जर का सबसे पहले जो एसी फ्यूज़ आता है ये 5 एम्पियर का, इसे चेक कर लेंगे इसमें आया कि ये तो ख़राब नहीं है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ही ब्लास्ट हुआ है, मतलब कि या तो वापडा इसको बिल्कुल हाई मिल गई है जिसकी वजह से इसका ये फ्यूज़ उड़ गया है या कोई और मसला पेश आया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने ये फ्यूज़ नया लगा देना है। ये 5 एम्पियर का फ्यूज़ होता है एसी फ्यूज़, ठीक है। अब इसको 220 सीरीज़ में लगा के चेक कर लेना है क्या फॉल्ट है। दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे इसको 220 सीरीज़ में हमने लगाया तो हमारा जो सीरीज़ बल्ब है वो फुल ग्लो हो रहा है। यहाँ तो फिर आउटपुट पे ज़्यादा वोल्टेजेस आ रहे हैं, यहाँ हमारे सर्किट में शॉर्टेज है। तो सबसे पहले हम इसे चेक कर लेंगे हमारे आया कि जो चार्जर में कोई शॉर्टेज है या फिर आउटपुट पे ज़्यादा वोल्टेजेस दे रहा है। अगर आउटपुट पे ज़्यादा वोल्ट देता है तब भी सीरीज़ बल्ब जो ना फुल ग्लो हो जाता है, और अगर हमारे चार्जर में कोई शॉर्टेज होती है तब भी हमारा जो सीरीज़ बल्ब है फुल ग्लो होता है। मल्टीमीटर को अपने को डायोड मोड पे रख के सबसे पहले हम ये बिरजी चेक कर लेंगे। दोस्तों वो ठीक है, और जब हम ये एफआरटीज चेक करने जा रहे हैं तो एफआरटीज हमारी शॉर्ट बता रही हैं। ये 2 एफआरटीज इसमें लगी हुई हैं, तो दोनों को अच्छे तरीके से हम बाहर निकाल देंगे, देख लेंगे क्या फॉल्ट है कि हमारे एफआरटीज में फॉल्ट है या बोर्ड में फॉल्ट है। अक्सर औकात तो एफआरटीज में आता है, बज़ औकात ये भी होता है कि हमारे एफआरटीज ठीक होते हैं, बोर्ड में शॉर्टेज बताते हैं, अगर बाहर निकालते हैं तो वो ठीक बताते हैं, फिर हमारे जो है ना बोर्ड में ही मसला आ जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से हमने इसकी जो ये एफआरटीज लगे हुए 2 इसको अच्छे तरीके से बाहर निकाल देंगे। निकालने के बाद फिर से चेक कर लेंगे आए कि जो हमारे एफआरटीज का फॉल्ट है या फिर हमारे बोर्ड में कोई और शॉर्टेज है। ये इस वजह से जल जाती हैं, या तो ओवर एम्पेयर दे रहा हो चार्जर, या फिर जो है ना वापडा ज़्यादा आ जाए, या फिर जो है ना इसके जो 20 वोल्ट का कैपेसिटर है, मतलब कि 20 वोल्ट नहीं 100 यूएफ का कैपेसिटर होता है ना, 25 वोल्ट हो या 50 वोल्ट, उस पर जो है ना 20 से ज़्यादा वोल्ट हैं तब भी ये हमारे मॉसफेट ख़राब हो सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे जो दोनों मॉसफेट हैं वो शॉर्ट हो चुके हैं, वो ख़राब हो चुके हैं। इनका जो नंबर है वो 9N90 है। आप 9N90 भी लगा सकते हैं, आप 20N60 सिर्फ सिंगल एक भी लगा सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने 220 सीरीज़ में लगाया तो हमारा चार्जर की शॉर्टेज ख़त्म हुई। अब इसके वोल्टेजेस चेक कर लें मल्टीमीटर को डीसी रेंज पे रखे। दोस्तों मेन कैपेसिटर पे भी आ रहे हैं, अभी छोटे कैपेसिटर पे हमारे वोल्टेजेस नहीं बन रहे। अमूमन क्या होता है छोटे कैपेसिटर से इस वजह से नहीं बनते क्योंकि अक्सर औकात जो है ना हमारा जीनर शॉर्ट हो जाता है। जैसे कोई शॉर्टेज मतलब हमारे सर्किट में होती है तो यहाँ तो हमारा आईसी ख़राब हो जाता है, या फिर हमारा ये 24 वोल्ट का जीनर जो प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो ख़राब हो जाता है। तो सबसे पहले इसे जीनर को चेक कर लेंगे, मल्टीमीटर को डायोड मोड पे रखिए। अक्सर औकात ये जीनर हमारा ठीक होता है, आईसी भी ख़राब हो जाती है, तो हमें किस तरह पता चलेगा हमारा आईसी ख़राब है या जीनर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो इसका जीनर है ओपन करके देख लिया, लेकिन जीनर ठीक है, हमारा आईसी ख़राब है। आईसी को हमने इस तरीके से चेक कर लिया, जो मल्टीमीटर है को डायोड मोड पे रख के FR 260 डायोड को चेक किया था, वो शॉर्ट बता रहा था, और जैसे हमने निकाला तो ये अपनी वैल्यू दे रहा था, मतलब कि हमारा जीनर बिल्कुल ही ठीक है, हमारी आईसी ख़राब थी। तो आप इस तरीके से पता कर सकते हैं कि आपकी आईसी ख़राब है या 24 वोल्ट का जीनर। तो दोस्तों आप देखते हैं हमारे जो FR 200 डायोड है उसे चेक करें आईसी के साथ, अगर वो शॉर्टेज बताए तो आप समझ जाएं आपका आईसी ख़राब है, ठीक है ना। 24 वोल्ट जीनर को ओपन करके अगर शॉर्टेज नहीं बताता तो आपकी आईसी ठीक है, आपका 24 वोल्ट जीनर ख़राब है। तो दोस्तों अपने मल्टीमीटर को डीसी रेंज पे रखा हुआ है, 220 सीरीज़ में लगा के इसके वोल्टेजेस चेक कर लेंगे एक जो हमारे वीसीसी कैपेसिटर पे वोल्ट बन रहे हैं कि नहीं। दोस्तों आप देखते हैं 24 वोल्ट बिल्कुल ही ठीक बन रहे हैं, मतलब कि हमारा 24 वोल्ट जीनर बिल्कुल ही ठीक है, हमारी आईसी ख़राब थी। 220 सीरीज़ से निकालने के बाद
सबसे पहले मेन कैपेसिटर डिस्चार्ज करें और छोटा कैपेसिटर लाजमी डिस्चार्ज करें। अगर डिस्चार्ज नहीं करेंगे तो आपकी जो आईसी न्यू लगाएंगे वो ख़राब हो जाएगी। अक्सर औक़ात आईसी आजकल जो है ना बड़ी ख़राब आ रही हैं, तो काफ़ी दोस्त कहते हैं लगाते हैं 6 वोल्ट आते हैं, 7 वोल्ट आते हैं, 8 वोल्ट आते हैं, लेकिन बाइसिंग वोल्ट नहीं बनते। तो सबसे पहले आप फ्रेश आईसी लगा के चेक कर लें दोनों कैपेसिटर को डिस्चार्ज करके, और फिर देख लें बाइसिंग वोल्ट बनते हैं कि नहीं। अगर फिर भी नहीं बनते तो आप दूसरी चीज़ें जो ना इसकी चेक कर लें। हमारी उस पर वीडियो बनी हुई है। हमने यहाँ पे आईसी लगा दी है 3843 आईसी, ठीक है ना दोस्तों। इसके वोल्ट चेक कर लेंगे 220 सीरीज़ में लगा के। छोटे कैपेसिटर पे हमारे 8 वोल्ट बनने चाहिए, 7.5 वोल्ट। दोस्तों आप देखते हैं 8 वोल्ट बन रहे हैं। अब यहाँ पे बाइसिंग वोल्ट चेक कर लेंगे जो 100 वोल्ट बनता है। दोस्तों आप देख सकते हैं दोनों FITs पे मतलब कि साइड पे हमारे जो ना बाइसिंग वोल्ट बिल्कुल ही ठीक बन रहे हैं। अब 220 सीरीज़ से निकालने के बाद इसका जो मेन कैपेसिटर है अच्छे तरीके से हम डिस्चार्ज कर लेंगे ताकि हमें जो शॉर्ट है वो ना लग सके। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने ये ले लिया है FIT जो है 20N60, ठीक है ना। आप 40N60 या 20N60, 25N60 कोई भी लगा सकते हैं। ये बहुत ही पावरफुल अच्छा MOSFET है, ठीक ना। इसके बाद डबल डायोड चेक कर लेंगे आउटपुट के। दोस्तों आप देख सकते हैं डबल डायोड भी ओके है और हमारी प्लस वाली लाइन भी बिल्कुल ही ठीक है। अगर प्लस वाली लाइन भी टूटी हो कहीं से तो आप जैसे इसको लगाएंगे FIT लगा के, यहाँ तो आपका जीनर उड़ जाएगा या आपकी आईसी उड़ जाएगी। तो ये अगर आउटपुट ज़्यादा वोल्ट हैं तब भी यही मसला होता है, या आउटपुट की लाइन टूटी हो तब भी यही मसला करता है, यहाँ डबल डायोड ख़राब हो तब भी मसला करता है, आईसी बार बार जलाता है, यहाँ 24 वोल्ट जीनर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने 20N60 MOSFET को अच्छे तरीके से हीटसिंक के साथ मैच कर दिया, पीछे पट्टी लगा के, और उसको अच्छे तरीके से सोल्ड भी कर दिया। तो आप लाजमी ये प्लस वाली लाइन चेक किया करें और उसके बाद आउटपुट का डबल डायोड सबसे पहले अच्छे तरीके से चेक कर लिया करें। अगर उसमें शॉर्टेज होगी तो आपका जो चार्जर है वो फिर से ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अब मल्टीमीटर को हमने डायोड मोड पे रख के इसकी FIT चेक की जो हमने न्यू लगाई। तो दोस्तों आप देखते हैं वो बिल्कुल ही ठीक है। अब इसको 220 सीरीज़ में लगा के चेक कर लेंगे आउटपुट के वोल्ट बने कि नहीं। अगर बन रहे हैं तो वहाँ पर छोटा जो बल्ब मिलता है मोटरसाइकिल की हेडलाइट का बल्ब, वो लगा के चेक कर लेंगे। वो लगाएंगे देखेंगे आए कि जो हमारे चार्जर के वोल्ट आ रहे हैं, एम्पियर भी आ रहे हैं कि नहीं। तो काफ़ी दोस्त फिट कर लेते हैं ये जो ना वोल्ट चेक करने के बाद। वोल्ट चेक करने के बाद आप लाजमन इस पर थोड़ा लोड लगाया करें 2 या 3 एम्पियर का, ताकि आपको पता चल सके आपका चार्जर काम कर रहा है कि नहीं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे वोल्टेजेस आ गए आउटपुट के, उसकी जो शॉर्टेज थी वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई। अब यहाँ पे मोटरसाइकिल का ये वाला छोटा बल्ब मिलता है मार्केट से, हम मिल जाता है, इसे चेक कर लेंगे लगा के। दोस्तों आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से ग्लो हो रहा है, मतलब हमारा चार्जर अपने एम्पियर भी दे रहा है। अच्छे तरीके से फिट करके आपको चेक कराएंगे है कि हमारे चार्जर के जो एम्पियर हैं वो भी आ रहे हैं कि नहीं। अगर ये वीडियो हमारी आपको पसंद आ जाती है तो हमारे YouTube चैनल सिंध इलेक्ट्रॉनिक्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों अब जो है ना 12 वोल्ट बैटरी से हमने लगा दिया। अब इसको 220 सीरीज़ में लगा के इसके VCC कैपेसिटर के वोल्ट चेक कर लेंगे FR 207 पे जो आ रही है लाइन। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे जो वहाँ पे वोल्टेज कंफर्म नहीं हो पा रहा है, क्योंकि एक साथ जो है ना पकड़ी हुई एक सीरीज डायरेक्ट में लगाई हुई है। अब इसको चेक कर लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं 15 वोल्ट बन रहे हैं। अगर यहाँ पे ज़्यादा वोल्ट बनते हैं तो उस पर जो है ना आप FR 207 डायोड की सीरीज़ में 10 ओम क्रिस्टल लगाएं, 2 वाट में हो चाहे 1 वाट में हो, जब तक आपके, या फिर 33 ओम क्रिस्टल लगाएं ताकि आपके जो वोल्टेज हैं वो 20 से कम हो जाएं।